टोर जरा हकले ए बेगो हकले हम दोस्तों को अली फरमान गोट फारक की तरफ से सलाम। माशाल्लाह भाईजान आज आपके लिए एक लाल डब्बी बकरी लाते आए हैं भाईजान। 3 महीने की क्रॉस है भाईजान और मुंह से 6 दांत है, तीसरा सुबह सुने। माशाल्लाह चीज़ चेक करें भाईजान, जानवर की चेक करें, दांत भी चेक करें, 6 दांत है। चलाएं माशाल्लाह माशाल्लाह। ये होती है भाईजान प्योर चीज़ें। 3 महीने की क्रॉस है भाईजान और मुंह से 6 दांत है और तीसरा सुबह सुने। छोड़ दे। और यूट्यूब पर चैनल है अली फरमान गोट फार्म। जिस तरह के भी जानवर भाई को चाहिए मिल जाएंगे, जिस तरह के और जितने जानवर चाहिए मिल जाएंगे। बकरियां चाहिए बकरियां मिल जाएंगी, मादियां चाहिए मादियां मिल जाएंगी, बकरे चाहिए बकरे मिल जाएंगे, हर तरह के जानवर मिल जाएंगे और इंशाअल्लाह प्योर में मिलेंगे। माशाअल्लाह।